इंजन स्टार्ट करने के टाइम में बेल्ट से जो चिकचिकाहट सी आवाज़ आती है ना भाई, यहाँ ये देख रहे हो बेल्ट किस तरह से लूज़ है। तो आपको किस तरह टाइट करना है ये मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे अल्टरनेटर के ऊपर में एक 12 mm का बोल्ट लगा हुआ है, जिसे आप पहले ढीला कर लो, जिस तरह से मैं कर रहा हूँ। ठीक है, इस तरह से ढीला करोगे और इसको करना क्या है, जैसे ही ढीला करोगे ना तो जो अल्टरनेटर है ये आपके आगे पीछे होने लग जाएंगे। पीछे करोगे तो आपके जो बेल्ट है वो लूज़ हो जाएगी और आगे करोगे तो बेल्ट जो है वो टाइट होगा। तो एक स्क्रू ड्राइवर यानी पेचकस का हेल्प से थोड़ा सा मैं अल्टरनेटर को आगे की ओर कर दे रहा हूँ। अल्टरनेटर के आगे की ओर करने के बाद में मैं उस बोल्ट को वापस से टाइट कर दूंगा। आप देखोगे कि ये जो बेल्ट था पहले कितना लूज थी, ये देख रहे हो, और अभी बिल्कुल टाइट हो गया। अगर आपके कार में भी इस तरह का प्रॉब्लम हो तो कर सकते हो आप।